देखिए तो हो गया है, मतलब भरा जाएगा। थोड़ा सा और करना होगा। तेज आंच पे कर दे, चला तेज आंच पे चला चला फैला फैला। या तो ऐसे ही करके ना कैप्सिकम में भी भर के बनता है, भरवा बहुत अच्छा बनता है। टमाटर में भी ये भर के बनता है। आलू आलू